I just wanna go to the deep end. I just wanna go. हे गाइस, कैसे हैं आप सब। अगर फ्रेंड्स आपके पास इनफिनिक्स का नोट 11 है और आप इस फोन में अपनी रिंगटोन वगैरह की सेटिंग करने वाले हैं, तो मैं आपको बताऊंगा कैसे सेटिंग इस फोन में कर सकते हैं रिंगटोन की। आपको अपनी फोन की सेटिंग ओपन करना है और यहाँ पे मैं एक चीज और बता दूं आपको, अगर रिंगटोन सेट करने के साथ साथ आपको नई रिंगटोन भी डाउनलोड करना है तो उसको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं मैं आपको ये भी बताऊंगा। बस वीडियो को कंप्लीट देखिए, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आपको फोन की सेटिंग ओपन करके देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे जाइए। इस पे जाने के बाद आपको यहाँ देखने को मिलेंगे वॉल्यूम कंट्रोल, जो कि यहाँ आके इनको इस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। कॉल वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम, रिंगटोन वॉल्यूम वगैरह सब भी देखने को यहाँ मिल जाते हैं। अगर रिंगटोन वगैरह आपको चेंज करना है तो सिम 1 की रिंगटोन चेंज करने के लिए सिम 1 पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको साउंड कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा, मतलब इस टाइप से शो होगा आपको। आप इस तरीके से देखिए, यहाँ पे रिंगटोन आपको जो अच्छी लगती हो उसको प्ले करके देख सकते हैं, अच्छी लगती हो उसको सेलेक्ट करके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको फाइल में जैसे रिंगटोन सेट करना है तो उसके लिए सबसे नीचे को जाइए, ऐड रिंगटोन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। 3 लाइन देखने को मिलेंगी। इस पे जाने के बाद आपको यहाँ अपने फोन के जो फोन में है तो फोन में जाइए, फाइल अगर मेमोरी कार्ड पड़ा हुआ है तो मेमोरी कार्ड में जाइए। आपको इस तरीके से आना है और यहाँ पे आपको वो फोल्डर सेलेक्ट करना है जिसमें हमने वो डाउनलोड करके रखी हुई है रिंगटोन। तो मान लीजिए आपने डाउनलोड किया तो डाउनलोड में आई होगी, तो यहाँ आइए, उस रिंगटोन को सर्च कीजिए, जो भी गाना वगैरह है रिंगटोन उसको सर्च करके आपको सेलेक्ट कर देना होगा। तो इस तरीके से सेट हो जाएगी। अब आपको बताते हैं आपको नई रिंगटोन डाउनलोड कैसे करनी होगी। नई रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए फ्रेंड्स यहाँ से बैक आएंगे। उससे पहले कुछ और चीज बता दें आपको, जैसे कि आपकी नोटिफिकेशन साउंड है वो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और आपको नीचे को देखने को मिलेगा इंक्रीजिंग इनकमिंग कॉल्स फीचर। ये काफी ज्यादा अमेजिंग फीचर होता है, इसको इनेबल जरूर कीजिए। ये आपका कुछ इस तरीके से काम करेगा, जैसे कोई भी कॉल्स वगैरह आएगी आपके फोन पे तो आपकी जो रिंगटोन होगी वो पहले हल्के बोलेगी, उसके बाद वो लाउड हल्के हल्के हो जाएगी। इस तरीके से ये वाला फीचर आपका काम करता है। नीचे अगर आपको अदर साउंड देखने को मिल जाते हैं, इनको अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि डायल पैड जो टून होती है उसको बंद करना है तो यहाँ क्लिक करके बंद करा सकते हैं। लॉक जो स्क्रीन लॉक साउंड है उसको चालू करना है तो यहाँ क्लिक करके कर सकते हैं इसको। ये सब फीचर आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं, मर्जी चाहे उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अब आपको बताते हैं नई रिंगटोन कैसे डाउनलोड करनी होगी। नई रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर जाइए। यहाँ से आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जो कि जेट नाम से आपको देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन की मदद से हम नई नई रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हैं और डायरेक्ट ही रिंगटोन के लिए सेट भी कर पाएंगे। तो चलिए इसको ओपन कीजिए, एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पे एग्री टू ऑल पे क्लिक करना होगा। अब आपको यहाँ रिंगटोन देखने को मिलेंगी, वॉलपेपर भी डाउनलोड कर सकते हैं इस एप्लीकेशन से। रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए रिंगटोन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपके रिंगटोन कुछ इस तरीके से देखने को मिलेंगी, जैसे कि ये देख सकते हैं। लेटेस्ट रिंगटोन जो होगी वो सबसे टॉप पे देखने को मिलेगी। इसको प्ले करके देखने के लिए सिंपल यहाँ क्लिक करना होता है, तो इस तरीके से प्ले हो जाएगी। जो भी अच्छी लगती हो आपको इस तरीके से प्ले करके देखते रहिए। अच्छी लगी मान लीजिए ये वाली रिंगटोन आपको, तो इस पर क्लिक कीजिए, मैसेज होगा, इसको क्लोज करके आपको डाउनलोड का आइकन देखने को मिलेगा। इस पे जाना है, सेव टू मीडिया फोल्डर पर आपको क्लिक करना है। तो आपके यहाँ पे अलाउ करना है आपको। इसके बाद आपको यहाँ पे अलाउ करने के बाद सेट रिंगटोन पर क्लिक करना होगा। जैसे कि देख सकते हैं सेट रिंगटोन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लीजिए। इसके बाद आपको एक परमिशन देनी होगी इस तरीके से। अब ऐप बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद आप सेट रिंगटोन पर क्लिक करेंगे तो ये रिंगटोन डायरेक्ट सेट हो जाती है। तो इस टाइप से फ्रेंड्स इस फोन में रिंगटोन को डाउनलोड कर सकते हैं और रिंगटोन बहुत आसानी से लगा सकते हैं। आशा करते हैं फ्रेंड्स वीडियो काफी अच्छी लगी होगी आपको। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।